अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल मम्मीज़ एंड मी। आज के इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं चिकन सूप जो कि बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है बेबी के लिए। चिकन बहुत हाई सोर्स ऑफ प्रोटीन्स है जो बेबी के लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है, बेबी के वेट गेन में भी बहुत हेल्प करता है और इसी के साथ बहुत टेस्टी और यम्मी भी लगता है और बच्चे इसे बहुत जल्दी ले लेते हैं। और इसी के साथ अभी सर्दियाँ स्टार्ट हो गई है तो सर्दी में चिकन सूप आप अपने बेबी को हफ्ते में 2 से 3 बार भी दे सकते हो क्योंकि बहुत हेल्दी है और बहुत ज़्यादा हाई सोर्स ऑफ प्रोटीन है। और बच्चों को सर्दियों में बहुत ज़्यादा कंप्लेन होती है कोल्ड की, कफ की, तो चिकन सूप जो कि गर्म होता है, इसमें चिकन भी बहुत ज़्यादा गर्म होता है। जो हम हल्दी पाउडर यूज़ करते हैं, काली मिर्च पाउडर यूज़ करते हैं, इसकी तासीर बहुत गर्म होती है। तो बेबी के लिए आप सर्दियों में आराम से हफ्ते में 2 से 3 बार चिकन सूप यूज़ कर सकते हो। और वैसे भी बेबी को हफ्ते में 1 या 2 बार आप चिकन सूप दिया ही करें क्योंकि बेबी के लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी है और इसी के साथ बहुत ज़्यादा वेट गेन में भी हेल्प करता है। सो चिकन सूप बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 1 पीस ऑफ चिकन लिया है जिसे मैंने अच्छी तरह से वॉश कर लिया और छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। इसके साथ मैंने थोड़ा यहाँ पे समार लिया है, उसको भी मैंने अच्छे से वॉश करके छोटे छोटे पीस में कट कर लिया है। 1 ओनियन मैंने यहाँ यूज़ की है जिसे मैंने अच्छी तरह से छोटे छोटे पीस में कट कर लिया है। 1 टीस्पून ऑफ घी मैंने यहाँ लिया है चिकन सूप बनाने के लिए। उसी के साथ पिंच ऑफ हल्दी पाउडर मैंने यूज़ किया है, थोड़ा क्यूमिन सीड्स लिए हैं, पिंच ऑफ काली मिर्च पाउडर मैंने यूज़ किया और उसी के साथ पिंच ऑफ सॉल्ट मैंने यूज़ किया है। और इसी के साथ मैंने 1 ग्लास ऑफ वाटर यहाँ यूज़ किया है। चिकन सूप बनाने के लिए वाटर हम कम ज़्यादा कर सकते हैं, मुझे भी चिकन सूप में मे बी 1.5 ग्लास भी लग सकता है। सो वाटर की क्वांटिटी हम अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। सो हम चिकन सूप बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने पैन गैस पे रख दिया है और जो हमने 1 ओनियन यूज़ की थी इसमें से मैं 1/3 पार्ट इस पैन में घी में थोड़ा रोस्ट कर लूँगी और 1/4 पार्ट यानी थोड़ा सा ओनियन में बाउल में वैसे ही रहने दूँगी। जैसे कि आप फ्रेंड देख रहे हो मैंने पैन में 1/3 ऑफ पार्ट ओनियन ले लिया और मैं इसको थोड़ा हल्की सा ब्राउन होने दूँगी। इसे कंटिन्यूसली हिला के हमें इसे लाइटिश ब्राउन करना है। फ्रेंड जैसे कि आप देख रहे हो लाइट ब्राउन हो चुकी है। अब मैंने ये लाइटिश ब्राउन हो चुकी थी, इसे मिक्सर जार में निकाल लिया है जैसे कि आप देख रहे हो। इसी के साथ जो समार हमने लिया था, जो कोथिंबीर हमने यूज़ किया था वो भी मैं इसमें ले लूँगी, मिक्सर जार में डाल लूँगी। कोथिंबीर को भी मैंने मिक्सर जार में डाल दिया। इसी के साथ जो क्यूमिन सीड्स हमने यूज़ किए थे लिए थे वो भी मैंने मिक्सर जार में डाल दिए। क्यूमिन सीड भी हमने मिक्सर जार में ले लिया और इसी के साथ मैं 1 टीस्पून वाटर भी इसमें ऐड कर रही हूँ। और अब हमें इसे ग्राइंड करना है ताकि इसका अच्छा सा चिकना सा पेस्ट बन जाए। जैसे कि आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, मिक्सचर को मैंने ग्राइंड कर लिया है और इसका अच्छा सा ग्रीनिश पेस्ट बन चुका है। सब हम चिकन सूप बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने कुकर को लो फ्लेम पे रख दिया है। अभी थोड़ा गर्म हो जाए तो मैं इसमें सबसे पहले घी ऐड करूँगी। जो 1 टीस्पून ऑफ घी हमने लिया था वो हम इसमें ऐड कर रहे हैं। जैसे घी थोड़ा होने लगे आप इसमें जो हमारा बचा हुआ 1/3 पार्ट ओनियन का हमारा 1/4 पार्ट यानी थोड़ा हिस्सा जो ओनियन का हमारा बचा हुआ था वो इसमें ऐड कर लेंगे। जो मैंने ग्राइंड नहीं किया था थोड़ी ओनियन बची थी अब मैं इसमें ऐड करूँगी। हमने इसमें ओनियन डाल दिया है। इसे हम हल्का सा ब्राउन या थोड़ा बस घी में होने देंगे क्योंकि हमारी ओनियन ऑलरेडी ब्राउन थी। अब बस इसे ओनियन थोड़ा हो चुका है तो हम इसमें जो हमने पिंच ऑफ हल्दी पाउडर किया था वो ऐड कर देंगे। हल्दी को थोड़ा इसमें मिला लेंगे। इसी के साथ जो पिंच ऑफ हमने काला मिर्च पाउडर लिया था वो इसमें ऐड कर देंगे। इसे भी मिक्सर में अच्छे से मिला लेंगे। ये सब हो चुका है फ्रेंड्स अच्छे से। तो हम इसमें जो हमने
जो ये मिक्सचर प्रिपेयर किया है, ग्राइंड किया है, हम इसे मिला लेंगे इसमें। इसे भी फ्रेंड्स थोड़ा अच्छे से मिला लीजिए। जो भी अच्छी तरह तेल छोड़ चुका है अपना। सो हमने जो 1 पीस ऑफ चिकन यहाँ लिया था, जिसे हमने छोटे छोटे पीसेस में कट किया था, वो इसमें मिला लेंगे हम। इसे अच्छी तरह मिला लेते हैं। ग्लास ऑफ वाटर जो मैंने लिया था, अब वो मैं इसमें डाल रही हूँ। मैं एक्स्ट्रा हाफ ग्लास वाटर और मिला रही हूँ इसमें, क्योंकि चिकन अच्छी तरह बॉईल हो जाए और सूप की क्वांटिटी भी मुझे थोड़ी ज़्यादा चाहिए, इसलिए मैंने वाटर और ऐड किया। आप अपने हिसाब से वाटर कम ज़्यादा कर सकते हो। और इसके साथ में लास्ट में जो हमारा पिंच ऑफ सॉल्ट है वो इसमें ऐड कर लेते हैं, क्योंकि बेबी के लिए हम चिकन सूप बना रहे हैं, इसलिए सॉल्ट ज़्यादा क्वान्टिटी में ना लीजिए। कुकर का लीड अब मैं लगा लूँगी और 5 से 6 सीटी होने दूँगी, ताकि चिकन अच्छी तरह बॉईल हो जाए और उसके बाद में उसे ठंडा करके बेबी को सर्व कर सकती हूँ। सो हम इसकी 6 सीटी होने देते हैं। तो जैसे कि फ्रेंड्स आप लोग देख रहे हैं, हमारा चिकन सूप रेडी है। मैंने इसे एक बाउल में निकाल लिया है। अब मैं इसे थोड़ा ठंडा होने दूँगी, उसके बाद बेबी को मैं सर्व कर सकती हूँ। आप भी अपने बेबी के लिए ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत जल्दी बन जाता है, बहुत ज़्यादा हेल्दी है बेबी के लिए, बहुत हाई सोर्स ऑफ प्रोटीन है। सो अपने बेबी के लिए ज़रूर ट्राई कीजिए। और ये सूप आपको कैसे लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को अब तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना